क्या हाल है दोस्तों। डबास पेट लवर्स में आपका स्वागत है। और ये देख लो भाई, ठंड के मौसम में भी इनको ऐसी आदत डाल दी है कि ठंड में भी मान नहीं रहे। गर्म पानी दिखा नहीं और नहाना चालू है कि नहीं। क्यों, आदत ख़राब हो ली इनकी, है ना भाई। क्या करें भाई, ये साफ़ सफाई को ज़्यादा ही पसंद है इनको। ये देख लो भाई, कितना मज़ा आ रहा है देख कर इनको। हैं, मेरा तो नहाने को दिल करता नहीं भाई सर्दी में, लेकिन ये नहाए बगैर मानते नहीं। ये देख लो भाई, सारे बजीज को ऐसी आदत डाली हुई है भाई ने कि बस पानी रखा नहीं और पानी देखते ही हो जाते हैं भाई शुरू ये गर्म, है कि नहीं। चलो अच्छी बात है भाई, साफ़ सफाई तो ज़रूरी है ना। लेकिन क्या करूँ भाई, मैं तो बहुत कहूँ, इन्हें मानते नहीं है ना। बाहर के मौसम को देखते हुए मैं बोला भाई सर्दी है, मान जाओ यार। ये बोले ना भाई हम तो नहाएंगे। चलो भाई नहाओगे तो फिर लाता हूँ तुम्हारे लिए गर्म पानी करके, है ना। तो ये देख लो भाई, है ना, एक दूसरे से ओढ़ लगा रहे हैं भाई नहाने की। बोले मैं नहाऊंगा मैं नहाऊंगा, है ना। लो भाई नहा लो भाई। देख लो भाई, पूरे मज़े लेके नहाओ भाई, है ना। बड़ा बर्तन भाई जानबूझ के नहीं रख रहा, बड़े बर्तन में पानी जल्दी ठंडा हो जाए, है ना, और फिर इनके लग जाएगी ठंड। ये देख लो भाई, मना कर रहा था इनको, मत नहाओ भाई मत नहाओ, मानने नहीं, है ना। अब देख भाई, अब सिकुड़ के चुपचाप जाके बैठ गई एक तरफ, है ना। तो भाई घबराने की कोई बात नहीं है, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखें, बस इनको ज़बरदस्ती आप ना नहलाएं कि कई भाई पकड़ा यार बोले इन पानी में भिगो देता हूँ भाई अपने आप नहा लेंगे। तो ऐसी गलती ना करें भाई, ये पक्षी हैं, ये अपना ख्याल रखना खुद इनका काम है। तो भाई इनको अपनी मर्ज़ी से नहाने दें, आप ज़बरदस्ती इनको ना नहलाएं, क्योंकि ये अपने हिसाब से नहाते हैं। फैदर्स को कितना गीला करना है कितना नहीं करना है वो इनको पता होता है भाई। और जब हम इनको पकड़ के नहलाते हैं तो हम इनको पूरा गीला कर देते हैं अंदर तक, जिससे इनको लग जाती है ठंड। तो भाई मैनुअल ना नहलाएं इनको, अपने आप नहाने की आदत डालो, तो ये अपने हिसाब से नहाएंगे और अपनी साफ़ सफाई पूरी रखेंगे। तो भाई ये अब थोड़ी देर में ये अपने चोंच से अपने पंखों को साफ़ सूफ करके और थोड़ी देर में सारे अब टनाटन हो जाएं बिल्कुल साफ़ सुथरे, है कि नहीं। तो भाई इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखो। हाँ, अगर किसी को लगता है कि उसके बच्चे नहीं नहा रहे तो उनको आदत डालनी है तो 2 फिंच अंदर छोड़ दो उनके, है ना। ये देखो भाई, ये मैं 2 फिंच छोड़ रखी हैं, एक ये रही भाई और एक वो रही भाई कोने में। क्योंकि फिंच भाई डेली कम से कम दिन में 1 से 2 बार तो नहाती हैं, चाहे सर्दी हो चाहे गर्मी हो। तो इनको देख देख कर बाकी बच्चे भी सीख जाते हैं, है ना, ये एक दूसरे की नकल करते हैं भाई। तो जैसे ये नहाती हैं वैसे ही फिर इनको देख करके दूसरे भी नहाना शुरू कर देते हैं भाई, है ना। तो अगर आप भी अपने बजीज़ को, आपके बजी नहीं नहाते हैं, नहाने की आदत डालना चाहते हो, तो या तो उनके सामने पानी उछालना शुरू कर दो। क्योंकि भाई मैंने तो आदत डाल रखी है, जैसे ही पानी को उठा के और जैसे चलू से डालते हैं ना, तो भाई जैसे ही आप मैं 1 से 2 बार पानी को डाल करके और पानी को ऐसे करूँगा ना, तो ये समझ जाते हैं कि हाँ भाई अब नहाना है ना। और नहाने के लिए टूट पड़ते हैं भाई। तो शुरू में आपने आदत गिरनी है तो ऐसे डाल दो आदत, और नहीं तो इनको 2 फिंच ला के छोड़ दो, वो इनको अपने आप सिखा देगी भाई नहाना। ठीक है भाई दोस्तों, भाई ख्याल रखो अपना भी और अपने बजीज़ का भी। मौसम बहुत ख़राब है, देख लो भाई दिल्ली में, है ना, बारिश चल रही है भाई। बोलो बजरंगबली की जय।